तो भाई 1000 रुपए का बजट है और बढ़िया सा ब्लूटूथ स्पीकर चाहिए तो इस वीडियो को एंड तक देखो। प्रेजेंटिंग मीनी रूम 2। दोस्तों भगवान ने हाथ किए तो क्यों ना उनका सहारा ले। देखने में भी काफी कूल एंड कॉम्पैक्ट है। तो भाई 1000 रुपए में मिल रही है 1 साल की वारंटी। तो भाई ये आया हमारा असली प्रोडक्ट। दोस्तों इसकी मेटालिक ग्रिल बनी है एयरक्राफ्ट एल्यूमिनियम से। तो भाई डब्बे में है ये 2 एक्स्ट्रा केबल्स, एक है माइक्रो यूएसबी तक इसको आप चार्ज कर सके, दूसरा है ऑक्स ताकि इसको आप फोन से कनेक्ट भी कर सके। स्पीकर में मिल जाता आपको 24 घंटे का प्ले टाइम और 2000 mAh की बैटरी, 5 वॉट का साउंड आउटपुट और वाटर एंड डस्ट प्रूफ भी है। सबसे बढ़िया चीज इसकी आउटर बॉडी बढ़िया रबर से, तो ये गिर भी जाएगा तो भी इसे कुछ नहीं होने वाला है। मोमेंट ऑफ ट्रूथ। अब इसकी साउंड क्वालिटी चेक करते हैं। तो भाई स्पीकर तो बहुत बढ़िया है, लेकिन एक और बढ़िया काम आप भी कर सकते हो। नीचे बटन का सब्सक्राइब करो, उसको प्रेस कर दो ऐसे बढ़िया रिव्यूज देखने के लिए।